एक पेड़ के नीचे वो एक चिड़िया को पड़ा देखता है, थकी हुई, डरी हुई, और उसके पंख जख्मी थे। आरव रुक गया। पहले तो उसे लगा कि शायद ये अब नहीं बच पाएगी, पर फिर उसके दिल ने बोला, कोशिश करके देखने में क्या जाता है। उसने अपनी बोतल से थोड़ा पानी दिया। चिड़िया ने हल्की सी सांस ली। आरव के चेहरे पर एक छोटी सी उम्मीद चमकी। अगला दिन आरव फिर वहीं गया। इस बार वो अपने घर से थोड़े दाने लेकर आया था। चिड़िया ने खाने की कोशिश की, पर उसके पंख दर्द से भर गए थे। आरव ने उससे धीरे से कहा, डर मत, मैं हूं ना। वो चिड़िया का एक छोटा सा दोस्त बन गया।